हेलो मैम। हेलो। क्या नाम है आपका? मोनालिसा। ठीक है, क्या प्रॉब्लम है आपको? एक्चुअली मुझे ना 2 दिन पहले से मुझे नेक में बहुत पेन हो रहा है और मुझे 1 साल पहले से मुझे बैक में ऑलरेडी इशू है, लोअर बैक में। तो मुझे रिकमेंड किया है, मैं आई एम एक्चुअली वर्किंग इन दुबई राइट नाउ। मैं अभी हॉलीडेज इसके लिए आई थी, तो मुझे दुबई में काफ़ी मेरे फ्रेंड्स वगैरह कलीग्स हैं, उन्होंने मुझे आपका रिकमेंडेशन दिया था, तो इसलिए आई एम हियर ताकि आप मेरा बैक ठीक कर दें। ओके।